कृष्णा। होप आप सब सेफ हैं, अच्छे हैं। आज हम रिव्यू लेके आए हैं विक्स बेबी रब का, विच इज़ स्पेशली डिज़ाइन फॉर किड्स। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है बच्चों के लिए। एज़ पर इंस्ट्रक्शन अगर आप देखेंगे, यहाँ पे क्लियरली लिखा है दिस विक्स बेबी रब इज़ फॉर 3 month प्लस किड्स। 3 महीने से ज़्यादा बड़े वाले बच्चों के लिए है। एज़ मेरी बेटी 2.5 साल की है, मैंने उस पर यूज़ किया है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, तो मैं सोचा कि इस चीज़ का रिव्यू दे दूँ। अगर आप देखेंगे, इसमें लिखा है इंग्रेडिएंट्स विच इज़ एलोवेरा, कोकोनट ऑयल और फ्रेग्रेंस ऑफ लैवेंडर, रोज़मेरी एंड यूकलिप्टस, जो बहुत ही अच्छे हैं। अगर इससे बेबी को मसाज देंगे तो बेबी को बहुत ही सूदिंग फ्रेग्रेंस आती है, जिससे वो काम डाउन हो जाता है। और अगर मसाज बोलें तो आप मसाज उसको चेस्ट पे देंगे, फीट पे देंगे और बैक पे देंगे। और मैं सजेस्ट करूँगी कि इसे आप रात के समय ही दें या जब बेबी का सोने का टाइम हो, ताकि वो फीट पे मसाज करते टाइम उतर ना सके या पैर ख़राब हो जाएंगे अगर वो नीचे उतरेगा। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। और आप इसका दूसरा ऑप्शन ये है, एक तो आप मसाज कर सकते हो, सेकंड अगर आपका बच्चा बड़ा है तो आप इसे स्टीम में भी डाल के उसे गर्म पानी में डाल के उसे स्टीम दिलवा सकते हो। यू कैन यूज़ इट एज अ सी। ये बहुत ही अच्छा है, बच्चे को सूदिंग इफ़ेक्ट देता है। और ये जो प्रोडक्ट है, ये आप देखेंगे, ये 50 ml का है और इसकी प्राइस 149 रुपीज़ है। अभी मैं आपको अंदर का दिखाऊंगी, अंदर का कैसा है। ये देखिए, ये ऐसा बॉटल है, ये स्पेशली बच्चों के लिए डिज़ाइंड है, बड़े नहीं यूज़ कर सकते। और अगर आप इसका टेक्सचर देखेंगे तो ये देखिए, ये इसका टेक्सचर है। इसे आप लगाएंगे, बच्चे का मसाज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टेक्सचर है इसका। और अगर इसकी हम फ्रेग्रेंस देखें, बहुत ही अच्छी फ्रेग्रेंस है। इसको सूंघते ही बहुत अच्छा सूदिंग वाली फीलिंग आती है। तो आई वुड रियली रिकमेंड कि आप ये बच्चों को दें, इससे बहुत अच्छा फीलिंग होगा। अब बारिश का सीज़न है, सर्दी भी स्टार्ट होने वाली है, तो ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। आई वुड रियली रिकमेंड। If you like this video, please like, subscribe to this channel and please share it with others also. Please, please, please subscribe. Hare Krishna.